हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू आवर चैनल। होपफुली आप सब अच्छे होंगे। फिलहाल टाइम हो रहा है 9 बज गए हैं। तो अभी का सीन तो ये है, सबसे ज़्यादा सर्दी लग रही है मम्मी को। सबसे ज़्यादा सर्दी घर में। तो मम्मी का तो काम स्टार्ट हो गया है? कल जाएंगी फिरोजाबाद हैं? देखते नहीं जाएंगे जरूर। अपनी वैगो की एक हेडलाइट ख़राब हो गई है जो मुझे चेंज करानी बहुत ज़रूरी है। कल नाइट अगर हो गई तो आने में बहुत दिक्कत होगी। उसकी जो पासिंग लाइट होती है वो तो ठीक है, ऊपर वाली लाइट बिल्कुल एकदम ख़त्म हो चुकी है। उसे चेक करा, हमको नई डलवानी है उसे। तो चलेंगे शाम को। देखो, सबसे बेस्ट जगह मुझे ये लगती है अपने घर में, सबसे जो वहाँ से सीधी धूप आती। छत पे जाने की कोई ज़रूरत नहीं। छत पे जाओ तो हवा साथ में लगती तो सर्दी लगती, यहाँ हवा नहीं लगती, सिर्फ धूप लगती है। तो यहाँ का सीन तो यही है अभी। और आज जाना है शाम को मार्केट भी। देखो, लाइट अगर आज चेंज कराई तो करवा लेंगे, वरना देखो आज या कल में सर्विस ही करानी है तो तभी चेंज कराएंगे। फिलहाल तो पापा तो यही बोल रहे हैं, अब देखते हैं आगे का सीन क्या बनता है। तो अब करते हैं लंच। टाइम हो गया है 12 बज गए। मैं तो सो गया था। अब रोशे ना फ़ोन चला रहे, ले आओ भाई साहब। पूरा दिन हो गया सोते सोते। पूरे दिन सोई आज। मम्मी पूरे दिन सोई। पूरा दिन हो गया सोते सोते। 3:30 बज गए। अब नहाते हैं भाई। मौसम तो काफ़ी अच्छा है। हल्की हल्की सर्दी हो जाएगी बस शाम तक। और अब नहाते धोते हैं और फिर चल रहा है। अब मम्मी पिसवाएगी मक्का और बाजरा है। देखते हैं डाल के आते हैं, नहीं तो सुबह फिर लड़ाई। फिर लड़ाई में जैसे छत पे आया। आप सुबह से मेरी स्टोरी देखी है इंस्टाग्राम की? दिखाते कैसी थी? अच्छी थी? कैसी थी? अच्छी थी? कितनी थी? अभी तो हटा भाई है। बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी। कबूतर आ गए अपनी छत पे। कबूतर कबूतर आजा आजा, इधर आजा, इधर आजा, इधर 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 आ रहा। देखो, आजा। एक गया, उड़ गया। तुम सीख लो ना कार्टून कैसे। हमारी मम्मी काट देती। हमारी मम्मी को काट लेती। तो फिर तेरी बहू आ जाइए तब देख लिए ना। तो तुम काटो सीखो ना। बहू है तो बहू देखी जाए। के लिए ना काट वो सीखे घर सीखे। तो इनका मम्मी कटवा नहीं बाबा, छोड़ो। झुका घर है उनको। तभी तो ये कह रही रिश्तेदार। वास्तव में रिश्तेदार होते नहीं, वहाँ तो निकल आता हम रिश्तेदार हैं। 2 डब्बे हो जाए पिछले। 2 डब्बा 1 झोला और घर है बाजरा और मक्का। फिलहाल मैं नहा धो के तैयार हो चुका हूँ। और इस जब मैंने शर्ट पहनी तो इस शर्ट की बटन ही नहीं है, बटन का है। और मम्मी अपने हिसाब किताब पूछ रही हैं कि 30 का महीना है। नवंबर तो 30 की होती है ना? ये कौन सा है? नवंबर 30 ही तो है। उसमें तो 31 लिख के आएंगे, जो उसमें टोटल मारने की जगह होती है उसमें। फिलहाल पहले पीते हैं चाय और फिर चलना है मार्केट भी। गरम ज़्यादा कर दी। कोई नहीं, हम सर्दियों में गरम गरम ही पी लेंगे जल्दी जल्दी, क्योंकि सर्दियों में जल्दी ठंडी हो जाती है ना। जल्दी से ख़त्म करते हैं ना, 1 कप ही तो है। चाय वाय तो पी लिया। अब चलते हैं मार्केट, क्योंकि 6 बज गए हैं। निकलते ही निकलते। नथिंग। A few moments later. Baby, can you pray tonight? Baby, can you... भाई रिसेंटली प्लान बन गया कि हाँ चलो हेयर कट ले लेते हैं। तो उन्हें टाइम भी था आज हेयर कट देने का। वैसे कल का प्लान था मेरा, बट आज ही हो गया। भाई सर्दी तो हल्की हल्की, कोहरा तो पड़ने लगा, अभी भी ऊपर दिख रहा होगा शायद। वैसे आज मैनपुरी में आए थे यूपी के सीएम रैली करने। 5 तारीख को चुनाव है ना। तो अब चलते अपन भी सीधा घर। शॉर्टकट से ही निकलता हूँ। कौन जाए, मैंने उधर चौराहे पे भीड़ और होगी। कल हम जाएंगे फिरोजाबाद। अभी तक मैंने ये बटन नहीं लगा पाई, बहुत अजीब लग रहा है।
और वायरिंग कितनी गंदी डली है यहाँ पे। कल इसे सही करेंगे, सेट करेंगे, करते हैं डिनर तो हो गया, करते हैं एडिटिंग और फिर मिलते हैं फिर कल और सीधे सो जाएगा। तो गाइस अब आज का व्लॉग यहीं पेंड करते हैं, मिलते हैं फिर नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, चैनल पर सब्सक्राइब कर देना एंड हिट द लाइक बटन। जल्दी जल्दी 1000 सब्सक्राइब कराइए, मज़ा आएगा फिर।